जिनके साथ अल्लाह कयामत में कलाम नहीं करेगा। और फिर फरमाया उनकी तरफ रहमत की नजर भी नहीं करेगा। और फिर फरमाया अल्लाह उन्हें पाक भी नहीं करेगा। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी करें, हमारे दिल दुख रहे हैं, हुजूर तबीयत पे बोझ बन रहा है, कलेजे फट ना जाए, जल्दी बता दें वो कम नसीब कौन है जिनसे ना मालिक कलाम करे, कयामत में भी नहीं करेगा, रहमत की नजर भी नहीं करेगा, पाक भी नहीं करेगा, कयामत में भी अल्लाह के दीदार से महरूम कौन है वो कम नसीब। नबी करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया एक वो शख्स जो तकब्बुर के तौर पर लंबा तामत पहनता है, घुटनों के नीचे जाता है तकब्बुर के तौर पर। और दूसरा हुजूर ने फरमाया जो कसम उठा के अपना माल बेचता है, झूठ बोल के अपना माल बेचता है। और तीसरा रसूल करीम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे वो शख्स जो किसी पर एहसान करता है फिर उसे जतलाता है, फिर उसे